2016 का आज दूसरा दिन था। इसमें एक सेमिनार का अहतमाम भी किया गया जिसमें मेक इन इंडिया और सनत प्लास्टिक आप भी entrepreneurs will get the plug and play kind of facility when they come there, because the SPB, the Barley Plastic Park Limited, that is developing the common infrastructure including water facilities, electricity, roads, warehouses, sewerage system, godowns, all these things are being developed. Compound wall is already completed at Paradip. On 1st and 2nd, we are also organizing from Bhubaneswar a visit to the site by the entrepreneurs intending to invest under the scheme at Paradip itself. Therefore, I think we all have a scope, or we all should be very optimistic about the industrial scenario in the country as well as in Odisha, and we have to keep ourselves ready for that. Social sector, and we must keep in view for the further development of our state. We are lucky, too lucky though, to have one of the biggest port at Paradip. The scenario of development and progress has changed and is going to change tremendously very soon in the next decades. As sir told, Odisha has two STPs which are being encouraged for common infrastructure and for more employment generation, the motive being the progressive belief in infrastructure development. Thank you so much, sir, for your valuable words and sharing your time with us. Now I would request Mr. Bharata Prasad Beuria, GM Investment Ipicall, to kindly come up and address the gathering. Respected intelligence on the dais, Mr. Devasis Mandisa, Mr. Amit Behra sir, Dr. Ashish Kumar from DIPP, and P.K. Joshi sir, S.R. Das sir from State Head Delight, audience, media friends. I think this class future is the biggest, one of the second biggest event in the Eastern India, and it's the right time to for this event, as the Make in Odisha conclave is going to schedule on this December, first November 30th to December 2nd. And as you know, for any industry setup, three parts, entrepreneur, government and communities are involved. As far as government is concerned, government gives support to different, in many aspects. I have a short presentation on this. Start the presentation. Next slide. Some of the policy framework for each of doing business in government of Odisha has adopted. Government of Odisha has formulated an industrial policy resolution to 2015. So the main objective is to create a conducive business climate and institutional structure, promote sustainable and inclusive growth. Inclusive growth means it is including the society, then promote priority sectors, promote employment incentive sectors. So employment incentive sectors, we have taken up to create a major employment scenario of the state. Then encourage linkage between MSMEs, large industries. Because whenever any large industry comes, then some of the micro and MSME sectors also were benefited. So there must be some linkage between them. Encourage environmental friendly development, creating quality infrastructure for the development of the industries. Next slide, please.
So as far as Odisha is concerned, some of the positive remarks are that the first position in the terms of attracting manufacturing investment. Then the first rank in the Bhubaneswar, for Bhubaneswar in the Smart City Challenge among the 92 cities. Then second most employable state in for engineers. Fifth rank in the state of state the ranking. Next slide. So as far as Odisha is concerned, it's the most strategically located with a network of 10,000 kilometers of national and state highways connecting to hinterland of resources. And 2,540 kilometers of rail corridors for seamless movement of freight. Then about the mineral resources, coal is about 60% share. Bauxite is 56%. Manganese is 29%. Chromite is 98% of the nation. Graphite is 29%, iron is 33% with so much mineral resources. Next slide. These are the competitive cost of each of doing business of the, in Odisha. If you look at the slide, if the power tariff is as the index is 1, in other states like Chhattisgarh it is 1.27, Jharkhand is 1.17 like that, and Andhra Pradesh is 1.36. So as far as skill, power tariff is concerned, Odisha is the lowest. Skill labor wage is also lowest, 1.15, and consumer price index is 22.45, is also the lowest. Next slide, please. Some of the most knowledge hub of the country is located in Odisha, like in IIT, Indian Institute of Management, Javier Institute of Management, and so on. CPET, National Research Centre, the quality manpower for the industries. Next slide, please. Then, as far as Smart City Bhubaneswar is concerned, it secured the first position among the 97 cities with 7 smart city pillars like governance, city planning and design, urban utilities, water. Then urban mobility, shelter, economic development, social development. These are the 7 sectors, 7 pillars on which the smart city Bhubaneswar has come in the first position. Next slide, please. Then we will come to the policy sectors and framework of the government of Odisha. Next slide. Odisha, government of Odisha has formulated an industrial development plan where these 6 sectors are focused as primary sectors, are the focus sectors now, not primary sector, it's the focus sector, ancillary and downstream industries, agro, seafood processing, electronics manufacturing, chemical, plastic, petrochemicals, textile, including technical textiles, and tourism. As far as incentive framework is concerned, we can categorize these in 4 categories like 5 years. Capital subsidy for plant and machinery of the 10% of the investment of the capital cost with ceiling of 50 crore in auto and auto component. Then reimbursement of training cost up to 1750 to 4000 for person based on investment and equipment. All things are there in the IFR 2015. Land for workers, hostel at 50% of prevailing market rate. Then another is as for the anchor tenant subsidy, the 25% subsidy of the cost of the land, that reimbursement for 2 years. Next slide, please. Then next. Then other things, out of these non-fiscal benefits, this patentation of, we have already covered, and quality certification we have already covered. Assistance for technical know-how, 100% cost of the purchase of the technical know-how up to 1 lakh in case of indigenous technology and up to 5 lakhs in case of imported technology. Then entrepreneurship development subsidy, reimbursement of 75% of the course fee limited to 50,000 per course, marketing assistance to industry association, 50% of the total rent subject to maximum 10 lakhs for participation of minimum 5 units in Odisha Pavilion in International Trade Fair.
Next. We have already covered this. Next slide. Then from private industrial estate, then grant funding, capital grant up to 50% of the infrastructure cost with a ceiling of 10 crore for farm or cluster, assistance available for SPV promoted by manufacturing infrastructure companies, anchor investors, industry associations, group of enterprise, any other SPV with track record of such development. Then eligible project component, infrastructure within the FAR, common amenities, building, common facilities, center, dormitory. Allocation to be done within a period of 30 days from the date of submission of the application. Then some 0.5 cubesec delegated water up to 0.5 cubesec is delegated to the Secretary Department of Water Resources for temporary construction as well as permanent operational use. Thank you. So, this event class future is 2006 will act as a catalyst to dream, plan and action on the different issues concerned for the industries. I hope this event will bring the plastic industries, trade and commerce closure for providing a meaningful forum to interact with the stakeholders for development of the state. And this is the right platform to discuss on various policy issues for finding solutions for enhancing effects, efficiency, competitiveness, expanding business opportunities. I hope this event will bring a great opportunity for the state. Thank you all. Thank you so much, sir, for your valuable words. And thank you for a comprehensive display and talk, sir. Making Odisha is the demand of the state. Government of Odisha is aiming to transform Odisha into a vibrant, industrialized state, promoting sustainable growth, which traces back to the liberalist theory of the 19th century. And being a sustainable development student, I can well understand the call of the next generation in meeting their needs for international environmental governance. Odisha is strategically located, having the knowledge hub, say it be IIT Bhubaneswar, XIMB or NISIM, for the ease of doing business with various key interventions and reforms. And yes, this event would definitely try to come up to all the expectations and to your expectations as well, sir. Thank you so much for your valuable words. Now I would request Mr. S.R. Bash, State Head Deloitte Odisha, to kindly come up and address the gathering. Good afternoon, everybody. My distinguished dignitaries on the dais, invitees, participants, very good afternoon to all of you. We have been listening from different speakers that what the Government of India policies are there and what are the infrastructure industrial parks which are there which will facilitate investments. We also listen what state government is going to give it all to you in terms of incentive, facilitation or reduction in rule and compliances. Now, it is the turn of all of yours as investors, or prospective investors who have come over here. That is the startup situation. And the startup was the age-old thing. You know, every time, maybe 100 years back, when people started a business, then also they were startups. They're a small business. Even post-independence of the government, initiatives are there. A lot of people started business. They were also startups. Today also, you are starting up. Some of you will be entrepreneurs. They'll be starting a business. Now, why this word startup has been coined again and why you are looking at emphatically now once more? Earlier when the business were there in pre-independence era, people have just gone into the business. They have started the business on their own. They're doing as per the environment available. In the post-independence era, when the government has initiatives that they should have focused development,
then they created the environment for that. Those days, banks, when they used to finance for any investment, they used to ask for collaterals. So getting funds were difficult. So 50s, 60s, government started development financial institutions like OSFC in our state, where they were created so that they can particularly give investment to the investors, budding investors who are starting business. এটা হচ্ছে আমার ট্যুর অ্যান্ড ট্রাভেল প্যাকেজ হচ্ছে আমার এটা আপনারা দেখতে পাচ্ছেন 3,400 বহুত বড় প্যাকেজ রয়েছে আমার আমার মেইনলি 3,000 একটা প্যাকেজ রয়েছে 3,000 প্যাকেজে আপনারা যেটি অল ওভার ইন্ডিয়ায় আপনার ট্রাভেল করতে পারবে আপনারা ডিসাইড করবে অল ওভার ইন্ডিয়ায় আপনার কোন জায়গায় যাবে সেটা 3,000 প্যাকেজ আমি ডিসাইড করলে সাপোজ আপনার গোয়া গেলে ট্রাভেল কলে তো গোয়ারে আপনার 3 days 2 nights 3-star 4-star হোটেল রহিয়াকে মিলবে আপনার দেন আপনার ব্রেকফাস্ট মিলবে 3 days যাকে পুরো ফ্রি আপ টু 2,000 দেন আপনার আসলা পরে আপনার ফ্লাইটে যাতে ট্রেন যাতো আপনার আসলা পরে টিকেটটা শো কলে দেন আপনার 1,000 ব্যাক মিলিয়ে যাব স্যার আপনার 3,000 এর প্যাকেজ নিলে দেন আপনার 1,000 ব্যাক মিলে গেলে ট্রাভেল এক্সপেন্স আর হলে আপনার 2,000 স্যার আপনার ব্রেকফাস্ট মিলে গেলে এমনি 2,000 দেন আপনার 3 days 2 nights আপনার মিললে 3-star 4-star হোটেল বিলকুল ফ্রি আপনার যেটি বি যাবে গোয়া হোক মানালি হোক যেটি এনি টুরিস্ট প্লেসেস এটা বি আপনার ফ্রি মিললে স্যার আহরি বড়িয়া বড়িয়া প্যাকেজ আছে আপনার দেখতে পাচ্ছেন এটি 5,500 প্যাকেজ রে আপনার প্যাকেজ 3 days 2 nights আপনার মিলিব গোটে ইয়ারে আপনার 4 times ট্রাভেল করে পারবে অল ওভার ইন্ডিয়া রে 4 times দেন এটা হল টিকিট আছে এটা ডোমেস্টিক এয়ার টিকিট আপ অ্যান্ড ডাউন ইন ইন্ডিয়া এনিওয়্যার ইউ ক্যান ট্রাভেল আপ অ্যান্ড ডাউন এইটা গোয়া পাই গোটে সব বেস্ট প্যাকেজ আছে 16,000 আপনার গোয়া পাই আপনার 5 days 4 nights মিলিব রহিয়া পাই ব্রেকফাস্ট দেন আপ অ্যান্ড ডাউন এয়ার টিকিট ইন 3-star 4-star হোটেল এটা নেক্সট প্যাকেজ 6 38,500 আউ আউ গোটে আমার এই যে প্যাকেজ অছি প্যাকেজ 4 আর প্যাকেজ 6 রে আপনার 12,000 এর প্যাকেজ নেবে তো আপনার ক্যাশ ব্যাক বোর্ড পয়েন্ট 20,000 ব্যাক মিলিব স্যার আপনার 12,000 প্যাক নিও 22,000 ব্যাক মিলিব উইথ 6 days 5 nights 3-star 4-star হোটেল আমার স্টেইং মিলিব আর সব প্যাকেজ স্যার আপনার আমরা আমি এই প্যাকেজ আপনার দৌছু 2 adults 2 children স্যার বলি বলি আপনি 2 adults 2 children সব প্যাকেজ আপনার রয়েছে এটা কেডি অছি আপনার অফিসটা অফিসটা আগে আমার চণ্ডীগড় চণ্ডীগড় আজ্ঞা স্যার আমি হচ্ছে আশুতোষ স্যার চণ্ডীগড় মানে ওড়িশা লোক যোগাযোগ করবে অনলাইন স্যার সব অনলাইন আমি অনলাইন সব কাম করছি आपको एक चीज ही मशीन है सर आपको एक ही मशीन पे आपको 25 टाइप एक्सरसाइज कर सकते हैं ईगल हेल्थ कंपनी का डायरेक्ट मैन्युफैक्चर बेंगलुरु का है इंडियन मेड है आपको इसमें आपको 3 साल की वारंटी गारंटी आपको प्रोवाइड किया जाता है इसे आपको फर्स्ट पोजीशन करने से आपको अब्डोमल को शेक करता है टारगेट होता है आपको साइट अब्डोमल्स की जो एक्स्ट्रा वेट वेट है उसको रिड्यूस करवाने के लिए बेनिफिट है ठीक है ये आपको फर्स्ट पोजीशन सेकंड पोजीशन आपको करना चाहेंगे जस्ट लाइटली दोनों हाथ को इधर बेंड करिए बस आपको सेकंड पोजीशन करने से आपको इस पर इफेक्ट आता है जैसे आपको लोअर अब्डोमल्स ठीक है ये आपको टारगेट पर लोअर अब्डोमल को शेक करके एक्स्ट्रा वेट वेट जो रहता है आपको रिड्यूस करवाने के लिए बेनिफिट आता है जैसे आपको साइड हिप्स के लिए फेट रहता है आपको रिड्यूस करवाने के लिए बेनिफिट आता है सेकंड पोजीशन आपको बेंडिंग पोजीशन बोलते हैं जैसे आपको थर्ड पोजीशन साइकिलिंग करना है दोनों हाथ को इधर रखो दोनों हाथ को बेंड करना है जैसे आपको साइकिलिंग पोजीशन रहता है आपको टारगेट आता है लोअर पार्ट के लिए जैसे आपको थाई हिप्स के लिए आपको लोअर लेग ब्लड सर्कुलेशन लेग मसाज के लिए बेनिफिट जैसे आपको नीज पेन जॉइंट पेन कप पेन रहता है आपको रिलीफ करवाने के लिए बेनिफिट आता है ये आपको थर्ड पोजीशन फोर्थ पोजीशन आपको सीधा पे खड़े रहो थर्ड पोजीशन आपको ऐसे कहते हैं स्किपिंग एंड जंपिंग जैसे आपको स्किपिंग करने से आपको टारगेट रहता है आपको एक्स्ट्रा जो बॉडी का एक्स्ट्रा वेट फेट रहता है आपको रिड्यूस करवाने के लिए बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन बॉडी का कैलोरी डिपोन के लिए बेनिफिट जैसे आपको चाइल्ड यूज़ करने से छोटे बच्चे 5 साल से वो भी यूज़ करने से ग्रूमिंग हाइट बढ़ाने के लिए स्किपिंग जंपिंग में जो वो आपको बेनिफिट मिल जाएगा जो 1 मिनट पर 100 स्किपिंग आता है आपको 1 टाइम में 2 मिनट यूज़ करना है दोनों हाथ को इधर रखो लाइटली बेंड हो जाओ
आगे देखो फ्रंट में, जैसे आपको एक बोलते हैं हॉर्स राइडिंग पोजीशन, फाइव पोजीशन, जैसे हॉर्स राइडिंग करने से आपको टारगेट पर अबडोमल्स के लिए ये पोजीशन ले आता है, जैसे आपको स्पाइनल कॉर्ड बैक पेन रहता है आपको स्क्रंचिंग करवाने के लिए बेनिफिट, 10 मिनट इज गल टू आपको 200 to 300 एनर्जी लॉस के लिए आपको बेनिफिट आता है। ये आपको 5 पोजीशन हो गया आपको हॉर्स राइडिंग। जैसे 6 पोजीशन आपको वॉकिंग करना है जब घर जाओ, या आपको जैसे वॉकिंग करने के लिए बाहर जाते हैं, बस आपको वॉकिंग का इफेक्ट आएगा। वॉकिंग करने से इसमें आपको ज़्यादा बेनिफिट क्या है, आपको 10 मिनट इज गल टू आपको 6 किलोमीटर वॉकिंग का बेनिफिट आता है। ये मशीन में इतना कैपेसिटी रहता है, जैसे आपको वो एक एक मिनट के बाद अल्टीमेट आपको चेंज करके 1 स्टेप आगे पीछे करके यूज़ करना है। ये हो गया आपको रनिंग करना है, दोनों हाथ को इधर रखो, लाइटली बेंड कर दो, जैसे आपको रनिंग करते हैं तो आपको रनिंग के लिए बेनिफिट आया। रनिंग करने से आपको क्या होता है, इनर थाइन लेग के लिए आपको बेनिफिट आता है, जैसे आपको लोअर पार्ट के लिए, अपर पार्ट के लिए कोई इफेक्ट आपको नहीं आएगा। ये आपको 6 पोजीशन हो गया रनिंग। आपको 7 पोजीशन करना है बैठ के, जैसा बाहर हो जाओ, पीछे को बैठो, पीछे को बैठो, पूरा पीछे हो जाओ, पूरा पीछे, दोनों पैरों को सीधा, पूरा दूर दूर ऐसे उठा के रखो, उठा के, जैसे आपको 7 पोजीशन आपको करना है। आपको देखिए बैठ के, आपको लोअर पार्ट के लिए, जैसे आपको देखिए थाइस के लिए, हिप्स के लिए, जैसे आपको लेडीज लोगों के लिए होता है चलने के लिए प्रॉब्लम होता है, हिप्स के लिए एक्स्ट्रा फैट बढ़ जाता है, ये आपको हिप्स थाइस के लिए फैट बोन करने के लिए बेनिफिट। अपर पार्ट के लिए जैसे मसल्स को टाइट रहता है, मसल्स टाइट करवाने के लिए बेनिफिट। अपर पार्ट लोअर पार्ट ब्लड सर्कुलेशन के लिए बेनिफिट आया, जैसे आपको देखा है लूज फेस के लिए आपको फैट रहता है उसको टाइट करवाने के लिए बेनिफिट आता है। जैसे आपको खाली अब्डोमल्स के लिए करना है, दोनों साइड कर दो, एक पैर को एक साइड कर दो, पैर को सर को बाहर कर दो, दोनों हाथ इधर रखना है, वन साइड कर देना थोड़ा पैर को, जैसे बेंड करके उठा के रखो। जैसे आपको करना है स्क्रंचिंग पोजीशन, स्क्रंचिंग करने से आपको किस पे इफेक्ट आता है, जैसे आपको खाली अब्डोमल्स के लिए, ये आपको आर्म्स के लिए, अब्डोमल्स के लिए आपको स्क्रंचिंग करके रिड्यूस करवाने के लिए बेनिफिट। जैसे आपको 1 मिनट पे आपको 100 स्क्रंचिंग के लिए आता है, आपको 1 टाइम में 2 मिनट यूज़ करना है। ये हो गया, उठो बाहर हो जाओ। जैसे आपको करना है खाली अपर पार्ट के लिए, डिप्स के लिए बाहर हो जाओ, डिप्स वाला पुशअप वाला, एक चेयर लीजिए। जैसे आपको पुशअप के लिए करना है, आगे देखो, पुशअप करने से आपको क्या होता है, जैसे आपको डिप्स के लिए यूज़ करते हैं, डिप्स की आपको अपर पार्ट के लिए टारगेट होता है, जैसे मसल्स के लिए, अपर पार्ट का ब्लड सर्कुलेशन के लिए ये आपको बेनिफिट आएगा। जैसे आपको लेडीज लोगों के लिए जिम पे जाते कर नहीं सकते हैं क्योंकि ख़राब लगता है, इस पर आपको होम जिम पे सब यूज़ करेंगे, लेडीज़ जेंट्स 5 ईयर्स से 95 ईयर्स सब यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया, जैसे आपको फूड मसाज करना है, एक चेयर लाओ, अजमेर एक चेयर। जैसे आपको फूड मसाज करना है, फूड मसाज इसमें आपको लेग ब्लड सर्कुलेशन के लिए, जैसे बैठो, बैठ जाओ आराम से, दोनों पैरों को दूर दूर रखने का जी। ये आपको फूड मसाज के लिए आपको बेनिफिट आया। जैसे आपको पैर में दुखना होता है तो इसमें क्या होता है, आपको रिलैक्सेशन के लिए, जैसे आपको बाहर पे जाते हैं कोई वर्क करते हैं तो आपको पैर दुखता है, कभी सोने नहीं सकते, ये आपको कभी कोई टाइम में कभी भी आपको फूड मसाज के लिए एक्सरसाइज कर सकते हैं। इसमें आपको क्या होता है, बीपी शुगर के लिए आपको कंट्रोल करवाने के लिए ब्लड सर्कुलेशन के लिए बेनिफिट, वो आपको इसमें आ सकता है। बस ये आपको टोटली आपको पोजिशन डेली 15 मिनट सवेरे 15 मिनट शाम को यूज़ करना है। डिस्काउंट करके आपको 25,000 में फ्री होम डिलीवरी, 3 साल की वारंटी गारंटी आएगी। 32,500 प्राइस है, इसमें आपको 7,500 डिस्काउंट करके आपको 25,000 में आपको फ्री होम डिलीवरी, 3 साल की वारंटी गारंटी मिलेगी। ये एग्जीबिशन के लिए आप, ये प्रोडक्ट जो है बंगलोर का है, ये एग्जीबिशन के लिए लाए हैं, यहाँ बालासोर में इसका कोई शोरूम या ये है? शोरूम नहीं है, आपको सर्विस पॉइंट गुड़ावन है, जैसे आपको माँ इंटरनेशनल होटल है आपको स्टेशन स्क्वायर में, उसका ग्राउंड फ्लोर में हम लोग का सर्विस पॉइंट गुड़ावन है, पूरी आउट ऑफ सेल सीधा नहीं है, डायरेक्ट भुवनेश्वर आउट ऑफ सेल से सेल के लिए आपका भुवनेश्वर में है जी। अभी जो है आपको इसके लिए आए अभी तक, कल से शुरू हो गया जी सर, तो कुछ बुकिंग हुआ अभी तक? कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है अभी तक, जैसे कि हम लोग आगे लग रहा है कुछ एग्जीबिशन में अच्छी आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगी।
राहुल कुर्वे सर, ये एक्चुअली मॉडल स्कूलर होता है। इसमें कैसा सिस्टम दिया आपको बता देता हूँ। इसके अंदर में सर फैन नहीं होता है, इसके अंदर टॉप टू बॉटम 500 एसी का ब्लोअर होता है। ये आपका मॉइस्चर और ह्यूमिडिटी होता है उसको एब्जॉर्ब करने का पावर होता है सर इसके अंदर, जो आपके मॉइस्चर एब्जॉर्ब करके टिप ऑफ ब्लेड में लेके ड्राई एंड कूल में कन्वर्ट करता है और ब्लोअर में सर्कुलेटिंग करके वो आपको जो एयर मिलता है ड्राई एयर मिलता है सर। आपका जो नॉर्मल जो फैन होता है वो आपका 350 RPM स्पीड का होता है, ये 1600 RPM स्पीड का होता है सर, जिसके वजह से आपका जो रूम का टेम्परेचर होता है 5 से 6 डिग्री डाउन करता है और 150 से 250 का एरिया कवर करता है सर, और 20 फीट लॉन्ग ए थ्रू देता है। इसमें कैसे 100 वाट का मोटर लगा हुआ है, जैसे आप कंटिन्यू 10 घंटा आप चलाते हो 10 घंटे में आपका 1 यूनिट पावर कंज्यूम करता है सर। जैसे आप एसी या पानी वाला कूलर घर पे यूज करते हो तो आपका 1 घंटे में आपका 2 यूनिट पावर लेता है, ये 10 घंटे में आपका 1 यूनिट पावर लेता है सर। आप इसको ओरिजिनल वर्टिकल दोनों तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। जैसे बच्चों ने छोटे बच्चे रहते हैं उनको हाथ डाल दिए आपने, शॉक फ्री है, कटेगा नहीं। इसमें कंपनी की तरफ से सर 1 साल का गारंटी देते हैं, यहाँ पे परचेस करने में आपको 2 साल का वारंटी फ्री मिलेगा सर। प्राइस क्या है? इसका मार्केट प्राइस होता है सर आपका 5200 रुपये। यहाँ पे अगर आप बुक करते हो तो आपको 1 साल 1000 का डिस्काउंट मिलता है, आपको 4200 का आपका डिस्काउंट मिलता है और 1 साल एक्स्ट्रा गारंटी मिलता है सर, वारंटी। हाँ हाँ, ये आपका इसका बालासोर में कहाँ पर ये कहाँ है? बालासोर में हमारा भुवनेश्वर में शोरूम है सर, बिग बाज़ार में, वहाँ से आपको 5200 का मिलेगा सर। अभी बालासोर में यहाँ पर इसका कोई नहीं लिया है? नहीं नहीं, बालासोर में नहीं दिया हमने। नियर फ्यूचर में देने वाले हैं यहाँ पर? मिलेगा बालासोर में? बालासोर में लोगों को मिलेगा? मिलेगा सर, कैसे मिलेगा आपको? यहाँ रखेंगे तब तो मिलेगा ना? यहाँ पे सर हमारे यहाँ फ्यूचर में देने का प्लानिंग है? प्लानिंग है, मिलेगा सर, हमारा प्लानिंग है यहाँ पे। ये आपका टेबल फैन से इस लिहाज से अलग है कि इसमें पानी नहीं लगता है, कुछ भी नहीं होता, ये धूल जो है ऑब्जर्व करता है, एब्जॉर्ब करता है, इलेक्ट्रिक कंजम्पशन इलेक्ट्रिक कंजम कम करता है, इसका बॉडी से जो है हीट एमिनेशन भी जो है वो भी नहीं के बराबर है। ये बेनिफिट होता है, हाइलाइट्स इसके अंदर। हां सर, सर मल्टीपर्पज पिकनिक टेबल सर, आउटडोर इंडोर टेरेस गार्डन के लिए आप इधर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको फर्स्ट है बता, आपको वेस्ट इंडियन डाइनिंग टेबल सर, इसमें 6 लॉग रहते हैं, 4 पैर का है, मिडिल का 2 लॉग है, आपका सेंटर टेबल चाय कॉफी नाश्ता पानी करने के लिए सेंटर टेबल बन रहा है, इसके ऊपर आप 400 kg रख सकते हैं, 4 लोग भी खड़ा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी सर, 400 kg रख सकते हैं, भारी चीज वो भी रख सकते हैं, अगर इसको भी जरूरत नहीं है सर। और सर खोल कर दिए, ये आपको 2 सीटर बेंच बन जाए, 2 आदमी बैठने के लिए घर में छोटा बच्चा है नीचे बैठ के राइटिंग पेंटिंग करा लो खेलना है लेडीज लोग तो बेंच का रिटर्न है, ये आपको इंडियन डाइनिंग टेबल प्लस स्टडी टेबल बन जाते हैं, ये नीचे बैठ के राइटिंग पेंटिंग करा लो खेलना ये भी कर सकते हैं। इसका सर मार्केट प्राइस 8500 का है, एग्जीबिशन आपको 2000 डिस्काउंट आएगा, 6500 में आएगा। ये 10 किलो वजन है सर, ये जो कैरी कर सकता है, इमरजेंसी अरेंजमेंट किधर भी लेके जा सकता है। थैंक यू मैच, बहुत बढ़िया, मैच मुंबई ऑन कर। मैं मुंबई से मोहम्मद शमशुर जमा, हमारी कंपनी बॉम्बे से है, मैं एक्सपोर्ट ट्रेडिंग कंपनी जो बहुत सारे प्रोडक्ट को लॉन्च करती है, जैसे बॉडी फिटनेस के लिए लॉन्च करती है हेल्थ मेट, मसाज चेयर, रिलैक्सिंग टेबल, कूलर्स टेबल, इस तरह से बहुत सारे प्रोडक्ट है हमारी कंपनी का। हम यहाँ पे इंट्रोडक्शन के लिए आए हैं, प्रमोट के लिए आए हैं, यहाँ पे हमारे 3 प्रोडक्ट लॉन्च किया है हमारी कंपनी ने, कूलर टेबल और हेल्थ के लिए, बॉडी वेट और फैट को कम करने के लिए हेल्थ मेट मशीन। कैसे ये वर्कआउट करता है, कैसे फैट को कम करता है, इसके बारे में आपको जानकारी देता हूँ।
दोनों लेग्स को स्प्लिट करना है। ये फर्स्ट वर्कआउट है जो आपका टारगेट करता है साइड वेस्ट एरिया को। इस तरह से यूज करते थे, ये आपका साइड वेस्ट एरिया को टारगेट करके कम करता है। हर वर्कआउट को 3-3 मिनट यूज़ करते हैं तो आपके बॉडी में जो फैट जमा हो जाता है, जो चर्बी जमा हो जाता है, उसको ये कम करता है। ये मशीन ब्लड सर्कुलेशन फास्ट करता है, मेटाबॉलिज्म इंप्रूव करता है, कैलोरीज को बंद करता है। अगर पैरों में तकलीफ हो, जॉइंट में पेन हो, वो सबको भी दूर करता है। दोनों हाथ को यहाँ होल्ड कीजिए, फोरहेड टच कीजिए यहाँ पे। ये आता है लोअर एब्डोमेन और लोअर बैक के लिए, लोअर बैक से लेकर के लोअर एब्डोमेन को शेप में लाता है। थर्ड एक्सरसाइज ये आता है साइकिलिंग पोजिशन। साइकिलिंग करने से हमारे थाइज और काफ के मसल को स्ट्रॉन्ग करता है। एक एज के बाद हम दौड़ नहीं पाते हैं, रनिंग नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे यूज़ करने से आपके थाइज और काफ के मसल्स को स्ट्रॉन्ग करता है। ये वर्कआउट आता है स्किपिंग। ऐसे यूज़ करने से ये आपके लोअर टमी और अपर टमी को शेप में लाता है। छोटे बच्चे अगर ऐसे यूज़ करते हैं तो 1500 स्किपिंग इफेक्ट मिलता है और उनके हाइट ग्रोथ करने में हेल्प करता है। दोनों हाथ में ये वर्कआउट को कहते हैं हॉर्स राइडिंग पोजिशन। ये वर्कआउट करने से आपके स्टमक से फैट को निकालता है, स्टमक से फैट्स को निकाल कर आपके बॉडी को एक नेचुरल शेप देता है। तो इस तरह से हमारी कंपनी बहुत सारे प्रोडक्ट को लॉन्च की है और आप तक हम लोग लेकर के आए हैं। आप आवाम से हम यही चाहते हैं कि आप लोग परचेस कीजिए और अपने हेल्थ को फिट रखिए। धन्यवाद। कॉस्ट है 32,500 रुपये। इवेंट में अगर आप परचेस करते हैं तो 25,000 में आता है, अगर ऑनलाइन आप परचेस करते हैं तो 32,500 में कंपनी देती है। अपना इंट्रोडक्शन दीजिए और प्रोडक्ट के बारे में बताइए। मेरा नाम प्रभाती राउत है। मैं यहाँ पे मार्केटिंग और बिजनेस डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव हूँ। हमारा ये जो प्रोडक्ट है ओरिपोल इंडस्ट्रीज़ का नॉन ओवन फैब्रिक जिसे हम कहते हैं, ये एक बेस्ट रिप्लेसमेंट है प्लास्टिक प्रोडक्ट्स के लिए। ये हमारा इंडस्ट्री है रेमुणा बालेश्वर में। 30 ईयर्स का एक्सपीरियंस है हमारे कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग का। और जैसे कि आप जानते हैं कि अब गवर्नमेंट प्लास्टिक्स बैन कर रही है, तो जो हमारा प्रोडक्ट है नॉन ओवन फैब्रिक्स, ये कम्प्लीटली बायोडिग्रेडेबल है। 100% पॉलीप्रोपाइलिन मटेरियल से बनता है, इसमें कोई मिलावट नहीं होती है और आप इसको जैसे चाहें वैसे रिप्लेस कर डिस्पोज कर सकते हैं। एनवायरनमेंट के लिए 1% भी हार्मफुल नहीं है ये। बहुत अच्छा है। लेकिन इसका रेस्पॉन्स कैसे है आपका, इसका रिप्लेसमेंट प्लास्टिक को कर पा रहा है ये? बिल्कुल सर, बिल्कुल कर पा रहा है। उड़ीसा में कटक से लेके भुवनेश्वर तक जहाँ प्लास्टिक अभी, हाँ जी बिल्कुल, जहाँ पे भी गवर्नमेंट स्ट्रिक्ट हो गई है ये कि प्लास्टिक यूज़ नहीं करना है, वहाँ से हमारा हैवी डिमांड है इस प्रोडक्ट का और हमारा काफ़ी अच्छा मार्केट भी चल रहा है, स्पेशली कोलकाता मार्केट जो है हमारा। इसमें सब कुछ प्रिंटिंग के लिए लोगो वगैरह जो कंपनी प्रिंट करते हैं वो सब हो पा रहे हैं? बिल्कुल, आपको जो साइज़ का बैग चाहिए, जैसा प्रिंटिंग चाहिए, सब हम अवेलेबल करवाते हैं आपको।
नमस्कार, मैं स्काईलाइन एंटरप्राइजेस कलकत्ता से यहाँ पे बालासोर नोकी के ये जो इंडस्ट्रियल एग्जीबिशन ये प्लास्ट ईस्ट प्लास्ट एग्जीबिशन जो हो रही है इसमें फर्स्ट टाइम हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इससे पहले और हमने कलकत्ता में काफ़ी एग्जीबिशंस में पार्टिसिपेट किया है, तो अभी हम उड़ीसा में इसको क्षेत्र में हम अपना प्रोडक्ट को और ज़्यादा पॉपुलर और करवाना चाहते हैं अपने ब्रांड को। हाँ, ये हम इसके अंदर में काफ़ी किस्म की टेप्स बनाते हैं, जैसे कि आप हमारे बैनर में देख सकते हैं हमारे पास में करीबन 25 से 30 किस्म की टेप्स हैं, और ये सारी टेप्स अलग अलग इंडस्ट्री में अलग अलग एप्लीकेशंस के लिए यूज़ होती हैं। इसमें से नॉर्मल जो सेलो टेप जिसको हम लोग बोलते हैं ब्राउन टेप पैकेजिंग टेप, ये तो नॉर्मल प्रोडक्ट हो गया। इसके अलावा बहुत सारी पेंटिंग इंडस्ट्री के लिए, पेपर इंडस्ट्री के लिए, और आपकी लेदर इंडस्ट्री के लिए, आपकी इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री के लिए, और फर्नीचर इंडस्ट्री के लिए, इस टाइप के लिए बहुत सारी टिप्स हैं जिसके ये एल्युमिनियम फॉइल टेप है। एल्युमिनियम फॉइल टेप आप जैसा कि देख सकते हैं ये हॉल के ऊपर में जो सारी ये लगी हुई है, ये सारी ये एल्युमिनियम फॉइल टेप ही है। ये बेसिकली इंसुलेशन के काम में आती है, और ये इंसुलेशन में जितना भी एसी का डक्टिंग और ये सारा चीज़ के लिए ये सारी टिप्स लगती हैं। जी हाँ जी, आपका प्रोडक्ट जो है बालासोर में कोई डीलर? हाँ, बालासोर के अंदर में बहुत सारे एक्चुअल कंज्यूमर्स हैं, बड़ी बड़ी इंडस्ट्री हैं जिनको हमारा डायरेक्ट आता है, और उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास रिटेलर नहीं आप कह सकते, डीलर कहेंगे, डीलर के मार्फत से हमारे पास हैं यहाँ पे 3-4 डीलर हैं जिनके पास से ये मटेरियल आता है। अलग अलग एरिया के लिए अलग अलग हैं, बालासोर के आसपास में जो भी उनके पास में आता है। ये हमने चालू किया था 2008 से चालू किया था, और 2000 से आठ करते हुए अभी ये 9वां साल है हमारा इस लाइन के अंदर में। नहीं, वी हैव कवर्ड एंटायर ईस्टर्न इंडिया, बिकॉज ये हमारा जो कलकत्ता ऑफिस है ये पूरा ईस्टर्न इंडिया को देखता है। जो हमारे प्रिंसिपल्स हैं वो लोग सारे कोई बॉम्बे और गुजरात बेस्ड हैं, तो उनके पास से हम लोग जितना भी हमारा जो एरिया है, क्षेत्रफल है, वो एंटायर ईस्टर्न इंडिया है, और ईस्टर्न इंडिया के अंदर में ऑलमोस्ट हमने सारा कवर कर लिया। एग्जीबिशन के लिए उड़ीसा लास्ट जो बचा था, अभी हमने उड़ीसा में फर्स्ट टाइम हमने एग्जीबिशन में पार्ट किया है। बाकी जमशेदपुर के अंदर में, बाकी रांची में, पटना में, वहाँ हम ऑलरेडी पास्ट में हम कर चुके हैं, यहाँ पे हम पहली बार कर रहे हैं। तो अभी जो रिस्पांस है, तो अभी तो इस टाइम के अंदर में वैसा जितना एक्सपेक्ट हमने किया था उस हिसाब से नहीं है, लेकिन कल संडे है, छुट्टी है, तो उम्मीद करते हैं, आशा करते हैं कि इसके अंदर में, हाँ, स्टॉल्स खुले भी नहीं है सब, तो इसके अंदर में कल उम्मीद के हिसाब से देखते हैं कैसे रिस्पॉन्स आएगा। जी तो हो सकता है आप जो है इसका बेनिफिट मिले। जी जी राइट, गुड विशेस विद यू। थैंक यू।